हाँ साहब, नमस्कार। नमस्कार सर। साहब का नाम है आपको? मेरा नाम हरिप्रसाद शर्मा है। अच्छा अच्छा। साहब गाँव कौन सो आपनो? मैं सीकर में रहता हूँ, लेकिन खेत में रहने लग गया हूँ। अच्छा अच्छा। डाका की डाणी, डाका के डाणी। सबलपुरा। सबलपुरा। अच्छा अच्छा। और कैंगन पानी थे कब से पी रहे हो? करीब मैं 2 महीने से पी रहा हूँ सर। 2 महीने से? हाँ जी। अरे के पीबा से क्या फ़ायदा आया आपने? मेरा ऐसा फायदा हुआ कि ओम जी हमारे है ज़मीन यहाँ से वहाँ मशीन लगा रखी है, उससे इतना फ़ायदा हुआ मेरे को, तो जितना मैं कह नहीं सकता। कि एक तो क्या, मेरे को बीड़ी सिगरेट पीता था यहाँ खेतों के अंदर, धूल डप्पी, अच्छा सुबह में खाओ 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 करने लग गया था। अच्छा अच्छा। आज मेरे को कुछ भी नहीं है, फेफड़ों में साफ हूँ। अच्छा, मतलब कफ जम गया था आपके कब पूरा? जम गया नहीं, खांसी रोज जाता था, डॉक्टर के पास जाना पड़ता था मेरे को। अच्छा अच्छा। कैप्सूल देते थे, वो निकलता था। अब मेरे को कोई तकलीफ नहीं 2 महीने से। एक तो खांसी बिल्कुल नहीं आती है, हाथ पैरों में दर्द था मेरे। अच्छा। यहाँ एडियो में दर्द था मेरे। अच्छा अच्छा। अभी मेरे कुछ भी दर्द नहीं है, आराम से भागता हूँ। 60 वर्ष की उम्र है। अच्छा। कोई तकलीफ नहीं मेरे को। आपने कितने दिन पानी पिया? मेरे को 2 महीना हो गया। 2 महीने हो गए? 2 महीना लगातार हो गया मेरे को। कैल लाता हूँ मैं। हाँ। यहाँ से 10 किलोमीटर जाके कैल लेके आता हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपको बहुत फायदा हुआ मतलब है? बहुत ही फायदा मेरे को मिल गए। वो पानी मिल गया तो भगवान मिल गया। मैं तो अच्छा ऐश कर रहा हूँ यहाँ खेती के। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात। आपका मोबाइल नंबर कितना है? 8107 82 52 76। कोई आपसे बात करना चाहे तो कर सकता है? बहुत जरूर करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। फायदा है मेरे को, खूब फायदा है। चलिए ठीक है, ठीक है साहब, ठीक। नमस्कार साहब। नमस्कार साहब। नमस्कार नमस्कार।